पीस भी अपॉन यू। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं देवनार डायरीज और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको सोजट बकरों का लॉट बताने वाला हूँ। 30 नग 30 बकरे जो अवेलेबल है फॉर सेल अजमेर राजस्थान पीके गोट फार्म पर। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये सोजट बच्चों का लॉट है जो अवेलेबल है फॉर सेल अजमेर राजस्थान पीके गोट फार्म पर। पंकज तौशिक भाई का ये फार्म है जिनका नंबर मैंने वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो इन बच्चों की डिटेल्स कुछ इस तरह से है। ये 6 से 8 महीने के बच्चे हैं और इनका वेट तकरीबन 25 to 35 kg है। और तौशिक भाई ने इनका रेट बताया है 330 रुपीज़ पर केजी, बट दिस इज़ नेगोशिएबल। अगर आप पूरे बकरे लेते हो तो आप तौशिक भाई को कांटेक्ट करके रेट जो है डिस्कस कर सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन भी तौशिक भाई प्रोवाइड कर देंगे अगर कोई पूरा लॉट लेता है तो। लेकिन अगर किसी को सिर्फ 5 बकरे चाहिए या फिर 10 बकरे चाहिए तो आपको खुद जो है फार्म विज़िट करना होगा और जाके वहाँ से बकरे लाने होंगे। लेकिन अगर कोई पूरा लॉट लेता है तो तौशिक भाई जो है ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कर देंगे। इसके अलावा जैसा कि हर वीडियो में मैं बताते आ रहा हूँ कि हमारे चैनल पे एक प्राइज़ विनिंग कॉन्टेस्ट चल रहा है। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, उस वीडियो को भी देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्राइज़ विनिंग कॉन्टेस्ट में हिस्सा लीजिए और प्राइज़ जीतने की कोशिश कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। 30 बकरों का ये लॉट था, 330 रुपीज़ पर केजी। 6 से 8 महीने के बच्चे हैं। बताइए वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अंटिल देन पीस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।